वैसे डॉक्टर साहब आपको चटका डॉक्टर नाम कैसे पड़ा? अरे भाई मत पूछ है, मेरी बहुत दर्द भरी कहानी है। मैं हवाई जहाज में पैदा हुई हो, पैदा हो तक एयर होस्टेस ने ऊपर तक ठाकर फेंक दियो। मैं सीधो बस में आकर पड़ो, मेरा दिमाग चटक गो यार। मैं जब से बस में धक्का खाता डोल रहा हूँ, जब तक मेरा नाम पड़ गो चटका डॉक्टर। ओहो, या को मतलब बसन में धक्का खाते घूम रहे हो तुम तो। भाई यूं मरवाया को नू बसन में धक्का खाता डोल रहा हूँ, समझा यार। जी आप गाड़ी में आवे जावे। डॉक्टर साहब अपने इलाज पे ध्यान दो, यार शर्त लगी पड़ी है इधर।